वेलकम टू आलिया मोबाइल केयर। एक फ़ोन आया हुआ है ब्लैंक डिस्प्ले में। एक बार दिखाओ स्क्रीन पे। कनेक्टर देखने में कितना बढ़िया लग रहा है, कनेक्टर बिल्कुल ओके है, लेकिन ये ओके नहीं है। ये देखो, ये कनेक्टर हमारा ऐसे चेक करते हैं, देखो ठीक है, ये कनेक्टर ख़राब है, इसको चेंज करेंगे। और बहुत सारी ख़राब डिस्प्ले होती है जिसमें से इस तरीके का कनेक्टर निकाल सकते हैं। दिखाओ ऊपर एक बार, इस तरीके से कनेक्टर जो है पत्ता काट के निकाल सकते हो, जो काफ़ी यूज़ होता है बाद में। तो इसमें से निकाल के और इसमें लगाएंगे, वो मैं दिखाता हूँ कैसे करना है। सबसे पहले इसको रिमूव करेंगे। इसके लिए टेम्परेचर 350 और एयर 80 to 90 के आसपास रख सकते हैं। और ये कनेक्टर हमने निकाल लिया। अब हमें कनेक्टर निकालना है आयरन से, जो हमें उसमें से पत्ते में से निकालना है। इसके लिए इस पर पेस्ट लगा के, और आयरन का टेम्परेचर जो है वो 360, और इसके ऊपर रख के इसको इजीली हम यहाँ से निकाल सकते हैं। बिल्कुल सेफ निकल गया है। अब इसको इसमें लगा देंगे। कनेक्टर हमारा लग चुका है। एक बार इसको क्लीन करके फिर चेक करते हैं।